स्वात में 2010 के आने वाले तबाहकुन सैलाब में पानी का बहाव 174 क्यूसेक रिकॉर्ड हुआ था, जिससे स्वात 1 और स्वात 2 में टोटल 48 वाटर चेन्स मुकम्मल तौर पर तबाह हुए, जबकि 2022 में इस पानी का बहाव 246 क्यूसेक रिकॉर्ड हुआ था, जिससे स्वात की जरी जमीन, होटल इंडस्ट्री और इंफ्रास्ट्रक्चर का 200% नुकसान हुआ। मौसमियाती तब्दीली की वजह से आने वाले सैलाब से प्रोटेक्शन वाल्स को भी काफी नुकसान पहुंचा है, जो अभी तक डैमेज ही पड़े हैं, जिससे जमींदारों में काफी तशवीश पाई जाती है। हुकूमत की तरफ से अभी तक कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट जारी नहीं की गई है, जिससे काम रुका हुआ है।